बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो अल्लाह के फजल करम से आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज हम आपको शेड के बारे में बताएंगे जो बकरों के लिए तैयार किया गया है, अभी तैयार हो रहा है। तो चलिए आपको दिखाती हैं। तो दोस्तों ये शेड तैयार किया जा रहा है बकरों के लिए। ये बांस लगाई हैं, ऊपर सिल्की कानों की डाली है। तो ये देखिए ये बरांडा है जिधर वो बांधेंगे। तो दोस्तों ये वो कमरा है जिधर वो रहने के लिए ये कमरा बनाया है। इसके ऊपर टाइल डाली है, दो दरवाजे हैं, एक बाहर की तरफ दरवाजा है, एक इधर शेड की तरफ। ये शेड का दरवाजा है और वो बाहर वाला है। वो खिड़कियां बनाई हैं। तो इधर वो बांधेंगे रात के टाइम, सुबह के टाइम भी। अभी इधर खुरलियां वगैरह बनानी है जिसमें चारा डालना है। तो चलें अब हम आपको बाहर की साइड दिखाती हैं इसकी। वो तो ये बाहर की तरफ इसके चार दीवारी ऐसे की है बांसों की, ताकि इधर से हवा भी जानवरों को मिलती रहे। तो इधर टोका लगाना है, मशीन पट्ठे कुतरने वाली। इस जगह पर वो लगानी है। तो देखिए ये कितना खूबसूरत बनाया है। अभी ये मुकम्मल थी। तो दोस्तों है वो कन्न है जेड़ा अगे तुहानू दसिया कि छत ते पाई दा। ये ये कच्चा है ते एक दो दिन ताड़ी ये पक जाना है। और तो बाद इन्हां नू मुंडू रख के न कट लेना है। बाद विच इन्हां नू फिर धुप्पे सुट देना है। धुप्पा नाल जदों ये सुक जाएगा इनू तू छिल लेना है, तेरी सिल्की तैयार कर लेनी है। वो सिल्की तुसीं छत्तां ते पा सकदे हो, बरांडे वगैरह ते। तू हुण ते दौर है लैंटर दा, हर बंदा लैंटर पांदा है। पहला पुराने पिछले दौर हैं लोग कान्हा छिल के एरी सिल्की बना के वो छत ते पांदे रहे ने ते और वो छत झोंदे हैं लोगों दे। वो हुण दौर लंघ गया, हुण लोग लैंटर पा छड़दे ने। इन्हां ने बुंबल कड्ढे दे ने ते बड़े ही प्यारे लगन डे दे ने। जदों हरे हुंदे ने उदों भी बड़े सोहने लगदे ने, हुण एह् सुक्कन लग पे ने ते बड़ा प्यारा इन्हां दा नज़ारा बने दा है। बड़े ही सोहने लगदे पे ने एह्।
तो दोस्तों यह पानी इकट्ठा हो रहा है, ये उत्ते जड़ी बड़ी प्यारी लगन डी रही है। यह पानी है सामने गाँव चों है पानी आंदा है। तो दोस्तों ये गुट्टे के फूल हैं, बहुत ही प्यारे हैं, इसकी खुशबू भी बहुत प्यारी होती है।